हेलो गाइस, आज देखें मिट्ठू की चालाकियां। इस व्लॉग में मज़े लें। गाइस देखें, आज दोनों दुश्मन, जानी दुश्मन एक दूसरे के, आज वो रल मिल के एक दूसरे से प्यार मोहब्बत से खा रहे हैं। जैसे आपको ये दोनों दुश्मनों की दोस्ती देखने में मज़ा आ रहा है और हैरानगी इंतहा की फ़ील हो रही है, लग रही है। इसी तरह आप सारा व्लॉग इंतहा का ही इंजॉय करेंगे कि आगे ये दोनों क्या करते हैं। और मिट्ठू आज कमाल करके दिखाने वाला है आपको।